सो लॉन्ग ड्राइव के बाद फाइनली हम लोग अपने डेस्टिनेशन भीमकुंड पहुंच ही गए। ये ब्यूटीफुल जगह केवंझर डिस्ट्रिक्ट में लोकेट करता है और सच बोलूँ तो यहाँ पहुँचते ही पूरा ट्रैवल का थकान गायब हो गया। यहाँ का एनवायरनमेंट इतना पीसफुल था कि बस पानी की आवाज़ और ठंडी हवा माइंड को फुल रिलैक्स कर रही थी। वहाँ के लोकल लोग स्पेशली लेडीज़ छोटे छोटे दुकान लगाकर बैठे थे और एक आंटी को तो मैंने पतल बनाते हुए देखकर वहीं रुक गई और मैं इतनी एक्साइटेड थी कि सबको पीछे छोड़कर पहले ही पूरा एक राउंड लगा चुकी थी। हर कॉर्नर इतना ब्यूटीफुल था कि कैमरा बंद करने का मन ही नहीं कर रहा था। अगर आप भी कभी इस जगह में आ चुके हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना एंड वॉच द कंप्लीट वीडियो टिल द एंड।